टू वॉच दिस एपिसोड इन हिंदी स्विच टू टाइम स्टैम्प 3:40. हेलो एंड वेलकम टू अनदर एपिसोड ऑफ लीगल अपडेट. द टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज एडमिशंस अंडर ऑर्डर 12 रूल 6 ऑफ CPC. व्हाई इन न्यूज रिसेंटली इन राजेश मित्र अलियास राजेश कुमार मित्रा एंड अनदर्स वर्सेज Karnani Properties Limited, the Supreme Court of India ruled that a judgment cannot be delivered based on unclear and ambiguous admissions under Order 12, Rule 6 of the Code of Civil Procedure 1908. Background of the case. The case concerned a dispute between the appellants and Karnani Properties Limited over tenancy rights in a property in Kolkata. The landlord filed for eviction, claiming that the appellant's tenancy rights expired 5 years after their mother's death in 2009 as per the West Bengal Premises Tenancy Act 1997. The tenants argued that they inherited the tenancy rights in 1970 under the West Bengal Premises Tenancy Act 1957 after their father's death, making their tenancy rights heritable. The High Court upheld a lower court's decision to deliver a judgment based on an alleged admission made by the appellant in another case, which the landlord argued proved the appellant's tenancy was limited. Court observation. A bench of Supreme Court comprises Justices Sudhanshu Dhulia and Prasanna B. Varale held that the admission made in a separate case was not a clear and unambiguous admission and could not be used to extinguish rights under the old act, as the new act did not specify the intention to take away these rights. It was observed that the appellant's statement in another case did not constitute a clear and unequivocal admission under Order 12, Rule 6 of the CPC and could not be used as the basis for a judgment that extinguishes their tenancy rights. Order 12, Rule 6 of the Code of Civil Procedure 1908. It allows courts to pass judgments based on clear and unequivocal admissions made in pleadings or otherwise. However, the rule is discretionary and courts are not bound to pass a decree if the admission is ambiguous or conditional. For a decree to be passed, the admission must be unqualified, unequivocal, and complete. If the written statement raises trivial or contentious issues, the court may call for evidence before deciding. Case law. R.K. Markan versus Rajiv Kumar Markan, 2003. In this case, it was held that the admission must be taken as a whole and not selectively. Partial or ambiguous admissions do not justify a decree under Order 12, Rule 6 of the Code of Civil Procedure 1908. Now it's time for the practice question. What does Order 12, Rule 6 of the Code of Civil Procedure deal with? Interim injunctions, judgment on admission, execution of decrees, or temporary relief? Send us the answer in the comment section. That's all for today. Thank you so much for watching. CPC ke aadesh 12 ke niyam 6 ke tahat swikriti. Charcha mein kyon? Rajesh Mitra alias राजेश कुमार मित्रा एवं अन्य बनाम Karnani Properties Limited मामले में भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला दिया कि सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के आदेश 12 के नियम 6 के तहत अस्पष्ट और संदिग्ध स्वीकारोक्ति के आधार पर निर्णय नहीं दिया जा सकता है। मामले की पृष्ठभूमि। यह मामला कोलकाता में एक संपत्ति पर किराएदारी के अधिकार को लेकर अपीलकर्ताओं और Karnani Properties Limited के बीच विवाद से संबंधित था। मकान मालिक ने बेदखली के लिए आवेदन दायर किया, जिसमें दावा किया गया कि पश्चिम बंगाल परिसर किराएदारी अधिनियम 1997 के अनुसार अपीलकर्ताओं के किराएदारी अधिकार उनकी मां की मृत्यु के 5 साल बाद 2009 में समाप्त हो गए थे। किराएदारों ने तर्क दिया कि उन्हें अपने पिता की मृत्यु के बाद 1970 में पश्चिम बंगाल परिसर किराएदारी अधिनियम 1956 के तहत किराएदारी के अधिकार विरासत में मिले थे, जिससे उनके किराएदारी के अधिकार पैतृक हो गए।
उच्च न्यायालय ने एक अन्य मामले में अपीलकर्ता द्वारा की गई कथित स्वीकारोक्ति के आधार पर निचली अदालत के निर्णय को बरकरार रखा, जिसके बारे में मकान मालिक ने तर्क दिया था कि इससे यह साबित होता है कि अपीलकर्ता की किराएदारी सीमित थी। न्यायालय का अवलोकन। न्यायमूर्ति सुधांशु धूलिया और न्यायमूर्ति प्रसन्न बी वराले की सर्वोच्च न्यायालय की पीठ ने कहा कि एक अलग मामले में की गई स्वीकारोक्ति स्पष्ट और असंदिग्ध स्वीकारोक्ति नहीं थी और इसका उपयोग पुराने अधिनियम के तहत अधिकारों को समाप्त करने के लिए नहीं किया जा सकता, क्योंकि नए अधिनियम में इन अधिकारों को छीनने के इरादे को निर्दिष्ट नहीं किया गया है। यह देखा गया कि अन्य मामले में अपीलकर्ताओं के बयान में सीपीसी के आदेश 12 नियम 6 के तहत स्पष्ट और असंदिग्ध स्वीकृति नहीं दी गई है और इसे ऐसे निर्णय के आधार के रूप में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है जो उनके किराएदारी अधिकारों को समाप्त कर दे। सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 का आदेश 12 नियम 6। यह न्यायालयों को दलीलों में या अन्यथा की गई स्पष्ट और असंदिग्ध स्वीकारोक्ति के आधार पर निर्णय पारित करने की अनुमति देता है। हालांकि यह नियम विवेकाधीन है और यदि स्वीकृति अस्पष्ट या सशर्त है तो अदालतें आदेश पारित करने के लिए बाध्य नहीं हैं। किसी आदेश को पारित करने के लिए स्वीकृति स्पष्ट सुस्पष्ट और पूर्ण होनी चाहिए। यदि लिखित बयान में तुच्छ या विवादास्पद मुद्दे उठाए गए हों तो न्यायालय निर्णय देने से पहले साक्ष्य मांग सकता है। संबंधित केस आर के मार्कन बनाम राजीव कुमार मार्कन 2003। इस मामले में यह माना गया कि स्वीकृति को समग्र रूप से लिया जाना चाहिए, ना कि चुनिंदा रूप से। आंशिक या अस्पष्ट स्वीकृति सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के आदेश 12 नियम 6 के तहत डिक्री को उचित नहीं ठहराती है। अब बारी है अभ्यास प्रश्न की। सिविल प्रक्रिया संहिता के आदेश 12 नियम 6 में क्या प्रावधान हैं? अंतरिम निषेधाज्ञा, स्वीकृति पर निर्णय, आदेशों का क्रियान्वयन या अस्थायी राहत। आप इस प्रश्न का उत्तर हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।